तो भाई सैमसंग जब भी कोई नया फोन लॉन्च करता है तो कुछ लोगों की इतनी जलती है मन करता है कि साले का खोपड़ी तोड़। नहीं भाई मजाक कर रहा था। हाँ थोड़ी बहुत जलती होगी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि इतने छोटू फोन में इतना सब कुछ पैक कर देता है सैमसंग, जिसके बाद आप लोग एक ही बात बोलोगे तो राम निकला रे। हाँ भाई सच्ची ये सैमसंग S23 है। ये देखने में जितना छोटा है उससे बड़े इसके काम हैं, क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन का 8 Gen 2 प्रोसेसर लगा है जो इसकी परफॉर्मेंस को काफी तगड़ा बनाता है। और इस फोन के कैमरा की बात ही मत करो भाई, इस फोन का कैमरा भी इतना तगड़ा है जो फोटोज भी तगड़ी निकाल के देता है। और इसका लुक देखो यार, एक मिनट रुको तुम खुद देखो। तुम खुद देखो, ये देखो, है मुझसे कोई स्मार्ट? कोई कमी नहीं है इस फोन में। वैसे आप भी कमी मत करना सब्सक्राइब करने में।